Hello दोस्तों, my name is Prabhakar and you are watching my YouTube channel Learn with Prabhakar. And today in this video we'll learn some different sound which comes from animal, insect and vehicles and much more. So let's start the video without any delay. So let's begin. चलिए इस वीडियो में कुछ आवाज़ सुनते हैं और आवाज़ के साथ उस साउंड को क्या बोलते हैं वो भी समझते हैं। फर्स्ट है, बिजली गिरने पर जो आवाज़ होती है उस आवाज़ को हम बोलते हैं थंडर। और आवाज़ सुनिए, ये है। नेक्स्ट है हमारा बर्ड। पक्षियों की मीठी आवाज़ को हम बोलते हैं चिरपिंग और उनका आवाज़ सुनिए, ये है। घड़ी की घंटी बजना, उस आवाज़ को हम बोलते हैं चिमिंग। और एक बार आवाज़ सुन लेते हैं। सुअर की घुरघुराहट की आवाज़ को हम बोलते हैं ओकिंग और आवाज़ सुनते हैं। घोड़े की दौड़ने की आवाज़ को हम बोलते हैं गैलोपिंग और आवाज़ सुन लेते हैं। पॉपकॉर्न पॉपकॉर्न के फटने की आवाज़ को हम बोलते हैं पॉपिंग और इसका आवाज़ सुनते हैं। उल्लू की जब बोलता है उस आवाज़ को बोलते हैं हूटिंग। इसकी आवाज़ सुन लेते हैं एक बार। रेलगाड़ी की घरघराहट की आवाज़ जिसको हम बोलते हैं चूगिंग और एक बार आवाज़ सुन लेते हैं। आंधी तूफान जो आता है उसमें जो आवाज़ आता है उस आवाज़ को हम बोलते हैं थंडर स्टॉर्म और एक बार आवाज़ सुनते हैं। बर्फ़ का गिरना, उस आवाज़ को बोलते हैं स्नो फॉलिंग। एक बार आवाज़ सुन लेते हैं। मेढक के टर टर करने की आवाज़ को हम बोलते हैं क्रॉकिंग। एक बार आवाज़ सुनते हैं इसकी। मच्छरों की भनभनाहट की आवाज़ को हम बोलते हैं बजिंग। एक बार आवाज़ सुनते हैं। भेड़िए की आवाज़ को हम बोलते हैं हाउलिंग। एक बार आवाज़ सुन लेते हैं। तो आशा करता हूँ इस वीडियो में आपको कंप्लीट समझ में आया होगा कि अलग अलग साउंड को हम क्या बोलते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।